दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे वेंटिलेटर के मोड्स। पिछली वीडियो में आप लोगों ने यह जाना था कि वेंटिलेटर क्या होता है और वेंटिलेटर पर पेशेंट को रखने की नौबत कब आ जाती है, और वेंटिलेटर को जो हम कनेक्ट करते हैं तो वो दो टाइप से करते हैं। एक तो इन्वेसिव होता है और दूसरा नॉन इन्वेसिव होता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा इसके मोड। तो सबसे पहला मोड है दोस्तों इसमें असिस्ट कंट्रोल मोड। क्या होता है ये? इसमें पेशेंट की हर ब्रीथ को वेंटिलेटर सपोर्ट करेगा। पेशेंट अपनी मर्जी से भी ब्रीथ ले सकता है, लेकिन हर ब्रीथ जो है वेंटिलेटर के सेट टाइडल वॉल्यूम पर डिलीवर होंगी। ठीक है। अब सेकंड जो मोड है इसमें एसआईएमवी मोड है, यानी सिंक्रोनाइज्ड इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन मोड। अब इस मोड में क्या होगा, वेंटिलेटर प्रीसेट ब्रीथ देता है, लेकिन पेशेंट अपनी मर्जी से भी ब्रीथ ले सकता है और बिना वेंटिलेटर के सपोर्ट के। ये मोड स्पॉन्टेनियस ब्रीथिंग को इंकरेज करता है। इसके बाद नेक्स्ट जो मोड है दोस्तों वो है प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन, या जिसको हम शॉर्ट में पीएसवी मोड कहते हैं। पेशेंट अपनी ब्रीथ ले सकता है, वेंटिलेटर हर ब्रीथ को सपोर्ट करता है हर प्रीसेट प्रेशर के साथ। ये मोड स्पॉन्टेनियस ब्रीथिंग को भी इनहांस करता है। इसके अलावा दोस्तों नॉन इन्वेसिव के अंदर आएगा कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, जिसको हम सीपीएप मोड भी कहेंगे। ये मोड कंटिन्यूअस प्रेशर प्रोवाइड करता है पेशेंट के एयरवे में, ताकि जो एयरवेज है वो ओपन रहे। मोस्टली ऑब्स्ट्रक्टिव जो स्लीप एपनिया के पेशेंट में यूज होता है ये, जो नींद में जो खर्राटे लेना हम जिसको कहते हैं, इस तरह की जिसको तकलीफ होती है। एक नेक्स्ट मोड है प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन, जिसको पीसीवी मोड भी कहते हैं। इसमें वेंटिलेटर प्रीसेट प्रेशर मेंटेन करता है, हर ब्रीथ के दौरान टाइडल वॉल्यूम वेरी कर सकता है। यह मोड स्पेसिफिक लंग कॉम्प्लेक्स इश्यूज वाले पेशेंट के लिए यूजफुल होता है। एक मोड है दोस्तों जिसको हम कहेंगे बाईपैप मोड। यह भी नॉन इन्वेसिव है, यानी मास्क के जरिए से यह कनेक्ट कर लिया जाता है वेंटिलेटर से। यह दो लेवल ऑफ प्रेशर प्रोवाइड्स करता है, एक ड्यूरिंग इनोलेशन और एक ड्यूरिंग एक्सोलेशन। दो तरह का प्रेशर प्रोवाइड करता है ये। तो क्रोनिक रेस्पिरेटरी फेलर या स्लीप एपनिया के पेशेंट के लिए हेल्पफुल है। एक मोड है दोस्तों जो कि बहुत इंपॉर्टेंट मोड होता है, इंटरमिटेंट पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन मोड। हमारे यहाँ आईसीयू के अंदर जो पेशेंट ये एडमिट है तो ये इसी मोड पर जो है कनेक्ट है। तो आईपीपीवी मोड में वेंटिलेटर रेगुलर इंटरवल पर पॉजिटिव प्रेशर ब्रीथ डिलीवर करता है, यानी इसमें यूं समझ लीजिए कि पेशेंट पूरी तरह से वेंटिलेटर पर डिपेंड होता है। बहुत ही मोस्ट जो सीवियर क्रिटिकल पेशेंट होता है वो ज्यादातर इसी मोड पर होता है, आईपीपीयू मोड। इसमें पेशेंट एक तो पूरी तरह से पैरालाइज होगा या पूरी तरह से पेशेंट अनकॉन्शियस होगा, वो बिल्कुल ब्रीथ नहीं लेता होगा। तो ऐसे में टोटली वो वेंटिलेटर पर डिपेंड होता है। ये मोड मोस्टली कंट्रोल मैकेनिकल वेंटिलेशन के लिए यूज होता है जब पेशेंट अपनी ब्रीथ नहीं ले सकता। तो दोस्तों ये थे वेंटिलेटर्स के मोड अलग अलग, जिनको मैंने इन शॉर्ट आपको बताने की कोशिश किया। आई होप आपको अच्छे समझ में आया होगा। दोस्तों हमारी वेंटिलेटर की सीरीज चल रही है, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, आपको काफी इंफॉर्मेशन हमारे चैनल के माध्यम से मिलेगी। कोई क्वेश्चन अगर आप करना चाहते हैं कमेंट के जरिए से कर सकते हो। थैंक यू वेरी मच।